सभी को सलाम, आदाब, नमस्ते, सत श्री अकाल। मैं आपका अपना सैम भाई हमारे चैनल में आप सभी लोगों का स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे। आज मैं आपको बताऊंगा कि हमें खांसी के समय क्या परहेज रखने चाहिए। आमतौर पर सर्दियाँ आते ही लोगों को जुकाम, खांसी वगैरह लग जाती है। यह नॉर्मल बात है। अगर हम इसका परहेज नहीं करते तो यह ज़्यादा भी बढ़ सकती है। हमें किन किन चीज़ों से परहेज करना चाहिए, हमें कौन सी चीज़ें खांसी में नहीं खानी चाहिए, आज हम इसमें वीडियो में बताएंगे। सबसे पहले दूध, दही, मलाई, मक्खन, घी, मतलब कि दूध से बनी जो भी चीज़ें हैं हमें नहीं खानी चाहिए। चिकनाई वाली चीज़ें कभी भी नहीं खानी चाहिए। चावल, लस्सी, ठंडा पानी, अचार, कोल्ड ड्रिंक, जंक फूड, न्यूडल, बर्गर, बाहर की कोई भी ऐसी चीज़ जिसमें मसालेदार या तेल से भरपूर हो वो हमें खांसी में नहीं खानी चाहिए। कृपया करके आशा करता हूँ कि आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगे। अगर आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगती है तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद। मिलते हैं आपको एक अच्छी जानकारी के साथ अगली वीडियो में। Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.